फ्रेंड्स, आज हमारी न्यू सीरीज में हम पहला प्रोडक्ट लेके आए हैं लेज़र कीबोर्ड। ये एक्चुअली लेज़र प्रोजेक्टिंग कीबोर्ड है। जैसा कि आप देख सकते हो, ये आपको स्मार्टफोन सपोर्ट करता है, टैबलेट, पीसी, डेस्कटॉप, वीडियो गेम, जो आपकी मर्जी हो। हमें इसमें एंड्रॉयड देखने को मिल जाता है सपोर्ट 4.0, iOS 4.0 और लेटर विंडोज़ एक्सपी और उसके बाद वाले और ब्लैकबेरी भी देखने को मिल जाती है। थोड़ा ओल्ड है, मैंने पहले मंगाया था, इसलिए आपको ये देखने को मिलेगी। और जैसा कि आपको ये देख पा रहे होंगे, पीछे आपको कुछ फीचर्स मेंशन है, आप स्क्रीन पॉज करके पढ़ सकते हैं। बाकी मैं आगे चलता हूँ। चलिए इसके अंदर दिखा देता हूँ मैं क्या क्या है। इसको साइड में कर देते हैं। हमें एक पहला हमारा लेज़र कीबोर्ड मिल जाता है। ये टाइट है थोड़ा बेसिकली। और इसके अंदर देखते हैं आगे क्या क्या मिलता है। एक ये चाइना की वारंटी कार्ड जैसा कुछ है, पढ़ने में नहीं आता मेरे को, आप पे देख सकते हैं क्या है। एक यूज़र मैनुअल टाइप है, जिसको कैसे यूज़ करना है, क्या क्या है, इंडिकेटर, जो कि सब लिख रहा है। ये मेरे को पता है पहले से, हमें नहीं चाहिए इसका ज्ञान। और आगे हमें एक USB केबल देखने को मिल जाती है, जैसे ही पावर बैंक में आती है। अच्छी क्वालिटी लग रही है, अच्छी है। और बाकी खाली है, इस गद्दे के अलावा कुछ ही नहीं है। चलिए इसको साइड में फेंकते हैं, हमारे कीबोर्ड पे आ जाते हैं। जैसा कि आप देख रहे हो, साइड में इसमें बटन देखने को मिल जाते हैं और एक ये पिन हुक मिल जाता है और एक हमारा USB पोर्ट मिल जाता है, माइक्रो USB सॉरी। यहाँ पे लेज़र देखने को मिल जाता है, एक कैमरा जैसा कुछ है। पहले सबसे बढ़िया चीज़ देखिए, वापस भी तो लगानी है। ये हमारा चमचमाता नया नया लेज़र कीबोर्ड है। जैसा कि आप नीचे देख पा रहे होंगे, इसमें कुछ लिख रहा है ओकेशन। और आगे चलते हैं। पीछे आपको ग्रिप देखने को मिल जाती है, थोड़ी रबर टाइप है लेकिन प्लास्टिक ही है। और बाकी सफ़ा चट्टे कुछ नहीं है। चलिए इसको आपको हमारे फ़ोन के साथ पेयर करते हैं। हमारा भी फ़ोन कुछ कम नहीं है। सबसे पहले हम पेयर करने के लिए क्या करेंगे, ब्लूटूथ ऑन करेंगे। ब्लूटूथ इसको भी हम इसका बटन दबा के रखते हैं। ये ऑन हो गया। जैसा कि लाल लाइट दिख रही है, मेरे आंखों में चुभ रही है, तो मैं ऐसे हाथ रख लेता हूँ। आंखों में चुभती है बेसिकली। हमने इसे ऑन कर दिया। इसके नीचे के दोनों बढ़ते ही आ गया हमारा। जैसा कि आप ये थोड़े, मैं ये लाइट रोक लेता हूँ। लेज़र कीबोर्ड दिख रहा है आपको, पेयर करा मैं बेसिक। यार ये लट्टू ज़्यादा कुछ आ रहा है इस पे, फ़ोन पे अब नहीं आएगा। अब इस पे आ रहा है, इसको थोड़ा साइड और कर देते हैं। ठीक है, अब पेयर का दे दिया और ये पेयर हो चुका है। अब आपको यूज़ करने के लिए क्या करना पड़ेगा, नोटिफिकेशन आई थी, मैंने चेक नहीं करा। आप पॉज करके देख सकते हो, मैंने हटा दिया था। आपको फिर से दिखाने के लिए तोड़ देते, इसमें लाइट जलने लग गई। जैसा मैंने सिग्नल तोड़ा, इसमें लाइट जल रही है। हम वापस कनेक्ट कर लेते हैं लेज़र कीबोर्ड। कनेक्ट हो गया। ये देखिए नोटिफिकेशन आ गई, कॉन्फ़िगर फिजिकल कीबोर्ड। ठीक है, हमें इसका यूज़ कैसे करना है, सीधा आपको ये करना है। आपको दिखेगा नहीं, आपको दिखने के लिए लाइट बंद करनी पड़ेगी। सॉरी, थोड़ा सेटअप भी ऐसा है। मैं थोड़ा लट्टू साइड में कर लेता हूँ। लाइट बंद करना ज़रूरी है, नहीं तो आपको दिखेगा नहीं। ये हमारा फ़ोन, इसको थोड़ा साइड कर लेते हैं। ये हमारा कीबोर्ड आ गया बेसिकली। फिर आपको स्क्रीन दिख रही है फ़ोन की, कुछ ज़्यादा ब्राइट। गूगल पे चलते हैं और गूगल पे तो कुछ ही नहीं दिखेगा। डार्क मोड ऑन कर लेते हैं। डार्क मोड दिया ही किस लिए है, दिख रहा है।
ओहो, जैसा कि देखें मैंने फ़ोन को टच नहीं करा है बिल्कुल। आपको क्या सर्च मारना है बोलिए। जैसे कि आपको मैं नाम लिख के दिखाता हूँ चैनल का। इसको सीखने की ज़रूरत है बेसिकली। सॉरी, हाथ वहाँ पे रह गया। ये टेक्नोलॉजी बड़ी अच्छी है, पता नहीं कैसे काम कर रही है, लेकिन अच्छा काम कर रही है। वीडियो के बीच में फ़ोन आता है वो बहुत बेकार रहता है, कट कर देते हैं। और बाकी हमारा अभी तक पूरा नाम नहीं लिखा गया है। स्पेस। इसमें मैंने ये चीज़ नोटिस करी अभी। ओ, ये चीज़ तो कुछ अच्छी लग रही है। ये कुछ चीज़ ज़्यादा ही अच्छी आई है। एंटर नेथिकल। अरे वाह, कोई नहीं है। वो हमारा चैनल सबसे ऊपर आया जैसा कि आप देख पा रहे होंगे। ये आ गया हमारा चैनल। फ़ोन आता है, उसको हम कीबोर्ड के स्टाइल से कट करेंगे। कट। देखिए फ्रेंड्स, मैंने हाथ नहीं लगाया था। ये है हमारा लेज़र कीबोर्ड जैसा कि आप देख पा रहे होंगे। बिल्कुल अच्छी तरह से काम कर रहा है। आप जैसा कि देख पा रहे होंगे, मक्खन काम है। ठीक है फ्रेंड, इस वीडियो के लिए इतना ही। टक, कट करो।